बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन। मैंने आज फर्स्ट बाइट भी नहीं बोला। आई एम रियली सॉरी यार। मेरा मन तो बहुत है कि मैं आपसे बात करूं, बट हेलो एवरीवन, सलाम नमस्ते। तो क्या हाल है आप सबके। तो भाई साहब, आज अपन वापस से एक नई वीडियो लेके आ गए और आज अपन ने लेके रखा हुआ है यहाँ पे होममेड मटन है। मटन कड़ी बोल सकते हो आप। और यहाँ पे रुमाली रोटी है, यहाँ पे एक्स्ट्रा ग्रेवी है, यहाँ पे जीरा राइस है। तो प्लीज़ वीडियो पर कंटिन्यू बने रहिए और एंजॉय करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई साहब, ऐसा कुछ हाल है रुमाली रोटी का। सबसे पहले ग्रेवी टेस्ट करी जाए। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन। मैंने आज फर्स्ट बाइट भी नहीं बोला। आई एम रियली सॉरी ना। एक्साइटमेंट इतना ज़्यादा है ना। आई एम रियली सॉरी यार। परफेक्टली गुड। छूटना नहीं चाहिए भाई साहब कुछ भी। इसकी जो भाई साहब ग्रेवी है ना, वो नहीं शब्द है, वो शब्द नहीं है। बहुत ही लजीज हो रही है।
तो भाई साहब ये पूरा ना कुकर में कुक्ड हुआ है, जैसे इसलिए मैंने साइड में कुकर ही लेके आ गया था मैं यहाँ पर ऊपर। पीसेस और ग्रेवी बेहतरीन। एक तो भाई साहब है ना, इसकी हड्डी तोड़ने में भी डर लगता है, कुछ कुछ हड्डियाँ इतनी तीखी रहती है ना। अगर गलती से लगी पक्का लगना है। टूट जा भाई। अभी एक्चुअली क्या है ना, वो ये मेरा हाथ काम नहीं कर रहा है यार, पता नहीं क्या ही हुआ उसमें। चले छोड़े, जाने देते हैं भाई। तू कहाँ जा रहा है? एक मन बोल रहा है इसको छोड़ दो, एक मन बोल रहा नहीं। छोड़ ही देता। वीडियो को ज़्यादा लंबी होने वाली नहीं है, बिकॉज मैंने 4 ही रुमाली रोटी रखी हुई है और सम राइस है। इधर आ जा बेटा। मेरा मन तो बहुत है कि मैं आपसे बात करूं, बट मेरा हाथ नहीं रुक रहा। हाथ और मुंह दोनों नहीं रुक रहे। ये भाई साहब मटेरियल
लग जाएगी। और तो भाई साहब कुकर को ना साइड में रखने दो यार थोड़ा सा, बिकॉज ना थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है। और भाई साहब रुमाली रोटी में इसलिए जल्दी फिनिश कर रहा हूँ बिकॉज ना वो ज़्यादा रखते ना तो वो चुई चुई सी हो जाती है, मतलब कड़क हो जाती है। बहुत बढ़िया लग रहा है भाई साहब। रुमाली रोटी खत्म हो गई। चलिए देखते हैं यार क्या है क्या नहीं। खत्म नहीं हुई यार भाई साहब रुमाली रोटी। एक्चुअली क्या है, वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा बन जाता है ना, 1.5 सर्जन तो देखता नहीं है, तो मेरी ना फिर सटकती है। इसलिए मैंने बहुत कम खाना रखा है। चलिए राइस को ट्राई करा जाए, किंग कोबरा को। ओ भाई साहब चाकू वाकू इधर आ गया क्या? भाई साहब बहुत लजीज हो रहा है। 1.5 से रीजन हाथ पैर कुछ भी नहीं रुक रहे, ना मुंह रुक रहा है, बस मन कर रहा है खाते जाऊं खाते जाऊं खाते जाऊं। जीरा राइस होममेड है, ओनली बस जो आया है बाहर से वो रुमाली रोटी है बस।
आई डोंट नो बट निकल नहीं रहा है। जाने दो। और भाई साहब स्पाइसी भी है ये। हम ना भाई साहब नेक्स्ट वीडियो में बात कर लेंगे, बट इस वीडियो में बिल्कुल भी मन नहीं, बिकॉज आप देख ही रहे हो मेरी हालत, मैं कैसे खा रहा हूँ। मौज आ गई आज। Let's for a big bite for rice with mutton curry with pieces. मौज आ गई भाई। आई होप आप यहाँ तक अगर आ गए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट, प्लीज़ सब्सक्राइब भी करते हो जाना, बिकॉज आपका एक सब्सक्राइबर, आपका एक व्यूज़ मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और अपना ध्यान रखें। आई लव यू गाइस।